हेलो गाइस, आप लोग देख सकते हैं कि M1887 की स्किन आ चुकी है डोनाली की। उसको मैं खोलने जा रहा हूँ। 520 का डायमंड का टॉपअप करा है। देखते हैं खुलता है कि नहीं खुलता है। अगर इससे नहीं हुआ तो और ज़्यादा डायमंड टॉपअप करवा के खोलेंगे। एक्चुअली ट्राई मार के देखते हैं। ट्राई के मारने में कुछ नहीं जाता यार। देखते हैं गाइस, मैं ट्रिक आजमाना चाहूँगा एडम वाली। क्या पता निकल Chegou जाए। a hora. Solta o som. तो आ चुके हैं Chegou R2K a hora. गेमर की आईडी में। Solta o som. दैट इज़ माई आईडी। ये मेरी आईडी है। ये आ गया M1887 की। तो ट्रिक आजमाएंगे हम। जा रहे हैं एडम लेने भाई। यो देखते हैं निकलता है कि नहीं। एडम चाचा आ जाओ, एडम चाचा। ओहो, एडम चाचा को पहले ढंग का कपड़ा नहीं पहनाएंगे, पहले गंजी टी शर्ट में लाएंगे ताकि गिराना वाले हमें नो बड़े समझे। देते हैं साले। ओ सॉरी, गाली निकल गई मुझे। गिराना वाले तो जय हैं। गिराना वालों ने तो ओपी ओपी निकाल रखा है। दैट इज़ माई कलेक्शन। मैं भाई हूँ नो डाउन थोड़ा मोड़ा, बस हाली पीली प्रो बन गया यार। ये आ गई M1887 की। तुम अरे यार इनवाइट मत करो यार। तो ये स्किन निकालनी है भाइयों। एक बार और जाके फिर आएंगे ताकि इसमें शो हो जाए, रिमोट मोड दिखा दे वगैरह वगैरह। आन दो भाइयों, आन दो आन दो। अब चलते हैं भाइयों, 2 मिनट हो ही गए होंगे। चलो भाई देखते हैं निकलती है कि नहीं। R2K गेमर के साथ बने रहिए और देखिए अगली वीडियो। तो भाइयों पहला स्पिन कौन सा हमारे 20 का मारते हैं। चलो पहले 20 का ये कंफर्म। अरे यार ये तो ऐसे घटिया। अब भाई 45 वाला मारेंगे। देखते हैं निकलती नहीं निकलती है। क्या बात भाई, एक निकल गई। सही है भाई। देखे भाई क्या मिला भाई। एक पंच मिल चुका है। अब 90 का मारना पड़ेगा भाई। हो यार डिस्काउंट तो कहीं नहीं मिल रहा है यार। चलो यार मारते हैं भाई। 2 निकल गई यार, दो दो। क्या बात क्या बात भाई, मेरा तो लग दे रहा है यार। यार फिर 90 का यार निकल जाए यार, पक्का यार। 2 और चाहिए भाइयों, 2 और। हमारे लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा भाइयों यार, कम से कम। चलो भाई एक और निकल गई। एक और निकल गई बस भाइयों। आखिरी स्पिन में पक्का निकलने वाला है। हमको 1K लाइक चाहिए और 10K व्यूज़ भाई। पक्का करके दे देना भाइयों। चलो यार करते हैं। 1 2 3 मिल जा भाई। भाई नहीं मिला भाइयों यार, आखिरी है यार। चलो यार एक और मारते हैं। 20 का मारेगा? नहीं नहीं, 90 का मारते हैं यार। चलो यार। नहीं निकल रही भाइयों यार, क्या लेके मानेगी समझ में नहीं आ रहा भाई। आखिरी 90 का स्पिन रह रहा है भाई। निकल जा भाई यार, क्या लेके मारेगा तू, निकल जा। जान मत ले लियो। नहीं निकली क्या भाई। अब फिर डायमंड टॉप अप कराने पड़ेंगे। अगली वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। कोई बात नहीं, हमको वैसे स्केटबोर्ड में मिल गया यार। पैट की स्किन भी मिल गई। M60 क्या बात।
मार्क्स भी भाइयों, रुमाल भी मिल चुका है। मार्क्स पहनेंगे, ये दुनाली को तो निकाल के रहेंगे भाई, M1887 को। तो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं भाइयों। एडम चाचा ने कुछ तो कर दिखाया है। बस 100 डायमंड टॉप अप और बाकी हमारे डायमंड।